राधे राधे दोस्तों, मैं ममता ब्लॉगर आपका स्वागत करती हूँ दादा नानी के नुस्खे के लिए। सीने में जमी बलगम को पिघला कर निकाल देगा। सांस हेल्दी और खुली खुली निकलने लगेगी। खांसी सर्दी कितनी भी पुरानी हो तुरंत ठीक हो जाएगी 2 बार खाने से। तो मैं आज आपको ये नुस्खा बताने जा रही हूँ। सबसे पहले आप गुड़ लेंगे। पुराना गुड़ होगा तो बहुत ही अच्छा है। आप 100 ग्राम गुड़ लेंगे। थोड़ा सा पानी गरम करेंगे। 1 गिलास पानी गरम करने के बाद में उसमें आप गुड़ डाल देंगे और गुड़ को पिघलने तक आप ऐसे ही मध्य आंच में चलाते रहेंगे। उसके बाद इसमें आपको लेना है अजवाइन, काली मिर्च, सौंठ, इलायची और नमक। ये सारी चीज़ें आपको लेनी है। सबसे पहले आप अजवाइन लेंगे। अजवाइन को हल्का सा भूंज के पीस लीजिए या आप ऐसे भी डाल सकते हैं। हमारे शरीर से गैस, सूजन, जमा हुआ बलगम, अपच होना, ये अजवाइन से सब खत्म हो जाएगा। काली मिर्च शरीर में गर्मी पैदा करती है। बलगम शरीर से पिघलकर निकलने लगेगा। छाती में जमा हुआ बलगम काली मिर्च तीखा होने के कारण तोड़ देगा। और जो आप इसमें सौंठ यूज़ करेंगे, यह तत्व सबसे ज़रूरी है पेट की ठंडक के लिए, गले की जलन के लिए। सबको एक एक साथ डालना है आपको। इसके बाद आप इसमें इलायची लेंगे। इलायची, जब बाकी मसाले गर्मी पैदा करते हैं तो इलायची हल्की ठंडक पैदा करती है, गले में आराम और ताजगी लाती है। अजवाइन से थाइमोल नाम का तत्व बलगम को अंदर से काटता है, सांस की नली को खोल देता है। इसके बाद आप इसमें नमक डालेंगे। मसालों के साथ में शरीर में जो भी गंदगी होती है उसको निकालने में मदद करेंगे ये पूरे मसाले। और आप इसको ठंडा होने के बाद में एक जार में बंद करके रख देंगे। सुबह सीने में जैसी भी रात में सोने होगी पिघल कर तुरंत निकल जाएगी। आप ये 2 टाइम में ये औषधि ज़रूर इस्तेमाल करें। नव वर्ष आपके लिए मंगल हो, खुशमय हो। अगर आपको ऐसी ही रेसिपी आपको अच्छी लगती हो दादी नानी के नुस्खे के लिए, तो आप ज़रूर मेरे इस ब्लॉग को लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें, ताकि मैं ऐसे ही महत्वपूर्ण जानकारियाँ आप लोगों को दे सकूँ।